इंसानों का बनाया हुआ ब्रिज तो आपने बहुत से देखा होगा, लेकिन क्या आपने कभी कुदरत का बनाया हुआ ब्रिज देखा है? जी हाँ मेरे दोस्तों, मेघालय राज्य के सोहरा शहर में स्थित एक ऐसा ब्रिज है जो कि पूरी तरह से कुदरत का बना हुआ है। ये ब्रिज पेड़ के जड़ों का आपस में मिलने से बना है। इस ब्रिज को डबल डेकर रूट ब्रिज नाम से जाना जाता है। करीबन 3000 सीढ़ियां उतरने के बाद आप इस ब्रिज तक पहुंच सकते हैं। इस ब्रिज तक पहुंचने में आपको बहुत से सुंदर दृश्य देखने को मिल सकते हैं।